बेटा, नहीं तो स्कूल के लिए देर हो जाएगी। तुम ऐसे नहीं उठोगी। मम्मी, अभी और टाइम है, मैं थोड़ी देर और सो सकती हूँ। सुबह हो गई है, मैंने तुम्हें जल्दी सोने के लिए कहा था, पर तुम्हें खेलने से फुर्सत नहीं मिलती और अब तुम्हें नींद आ रही है। तुम्हें जल्दी सोने की आदत डालनी होगी रिंकी। जल्दी सोओगी तो जल्दी उठोगी। मुझे पता है। मम्मी, नाश्ते का टाइम हो गया है, चलो चले। रिंकी, तुम्हें सबसे पहले अपने खिलौने रखने होंगे। हाँ, मम्मी, क्या मैं इसे बाद में कर सकती हूँ? बिल्कुल नहीं, तुम्हें ये सब्जियाँ भी खाओ। सब्जियाँ खाने से बहुत ताकत मिलती है और ये तुम्हारी सेहत के लिए भी अच्छा होता है। मुझे पता है। हाँ, धीरे धीरे खाओ रिंकी। अगर जल्दी जल्दी खाओगी तो गले में फंस जाएगा। रिंकी, अपना बैग खुला मत छोड़ना और ध्यान रखना। टिफिन पूरा खत्म करना और अच्छे से पढ़ाई करना। और एक बात और ध्यान रखना। मुझे पता है। आप मुझे ये बात बहुत बार बता चुकी है। मैं जा रही हूँ। मम्मी कितना ज्यादा बोलती है। काश मैं अकेले रहती। हाँ? हाँ? ओह, तुम जीत गई। मैं जीत गई। चेयर पर मत कूदो, गिर जाओगी। ठीक है, अब हम बाद में गेम खेलेंगे। तो आज मैं टाउन गया था और पता है क्या, उन भूरे भालुओं का नया घर लगभग बन चुका है। अरे वाह, बहुत जल्दी बन गया। हाँ, सभी ने घर बनाने में मदद करी। काश मेरे पास भी एक नया घर होता। क्या? एक नया घर? इस घर में क्या प्रॉब्लम है रिंकी? मुझे अकेले रहना बहुत पसंद है। मुझे लगता है मैं अकेले बहुत खुश रहूंगी। मम्मी के नियम बहुत ज्यादा हैं। और रिंकी, क्या तुम्हारे पास अभी भी वो तंबू पड़े हैं? तुम उन्हें यार्ड में सेट कर सकती हो, है ना? हाँ, ठीक है, मैंने तो सोचा ही नहीं था। रहूंगी। ला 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 ला। सुनिए, मुझे उसे रोकना होगा। रुको जरा, मेरी बात सुनो। देखो, वो सिर्फ अकेले रहना चाहती है, क्यों ना उसे ऐसा करने दिया जाए। तुम्हें क्या लगता है? लेकिन वो अभी छोटी है, ये ठीक नहीं है। फिक्र मत करो, वो यार्ड में ही रहेगी। हम यही है ना, हम उस पर नजर रखेंगे, ठीक है? ला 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 ला। हाँ, वो सो गई होगी ना? मैं जानता हूँ, पर अब सब कुछ उसी पर है। फिक्र मत करो, वो संभाल लेगी। हमने उससे वादा किया था। हमें बीच में नहीं आना चाहिए, वो अपने फैसले खुद ले लेगी, ठीक है? ठीक है। हाँ? गुड मॉर्निंग। हाँ? रिंकी, क्या हो गया है तुम्हें? कुछ नहीं, मुझे एक खुशखबरी सुनानी है। अच्छी खबर? मैं अब अकेले रह रही हूँ। तुम अकेले रहोगी? हाँ, मुझे पसंद है। क्लास खत्म होने के बाद तुम आ सकते हो। ठीक है। ठीक है। तुम्हारा स्वागत है। ये कितना अच्छा है। वाह रिंकी, तुम मजाक नहीं कर रही थी। अब हम अंदर खेल सकते हैं। पकड़ो। बबली, पकड़ो। ठीक है। ला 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 ला। तैयार हो? कूदो। आज का दिन बहुत